हेलो गाइज, मैं डॉक्टर चरण सिंह। गाइज, अगर आप भी इस तरीके से उंगलियां चटकाते हैं, इस तरीके से पॉपिंग साउंड की आवाज़ निकालते हैं या क्रैकिंग्स करते हैं फिंगर्स को इस तरीके से, तो क्या आप भी इस तरीके की उंगलियां चटकाते हैं? तो इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे कि उंगलियां हमें चटकानी चाहिए या पॉपिंग साउंड्स निकालने चाहिए या नहीं निकालने चाहिए। इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो गाइज, जैसे कि हम लोग काफ़ी टाइम तक बैठे हुए हैं या खाली टाइम में बैठे हैं या थकान हो गई है हमें, तो हम मोस्टली क्या करते हैं कि जब बैठे हुए हैं तो खाली टाइम में हम मोस्टली इस तरीके से उंगलियां चटकाते हैं, पॉपिंग साउंड्स निकालते हैं। तो ये हमें करना चाहिए नहीं करना चाहिए, इसके बारे में मैं बता रहा हूँ कि जो हमारा जो जॉइंट्स होता है, जॉइंट्स में कैप्सूल्स होता है, उसमें सिनोवाइल फ्लूइड्स होता है। जो सिनोवाइल फ्लूइड्स होता है तो उस कंडीशंस में होता क्या है कि जैसे कि उसके अंदर जो स्पेस होता है उसमें क्या नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है। उस गैस जब हम जॉइंट्स को एक्स्ट्रा स्ट्रेच करते हैं तो उसमें जो गैस के जो बबल्स होते हैं वो ब्लास्ट होते हैं, जिसकी वजह से वो पॉपिंग साउंड्स की आवाज़ आती है। उस कंडीशंस में ये जो आता है कि पॉपिंग साउंड्स की आवाज़ निकालनी चाहिए नहीं निकालनी चाहिए। तो इस कंडीशन में होता क्या है कि जैसे कि अगर हम एक्स्ट्रा स्ट्रेच जॉइंट्स को एक्स्ट्रा स्ट्रेच करते हैं तो इसके क्या होता है कि नुकसान होता है। इसमें नुकसान क्या होगा, जैसे हमारे जो जॉइंट्स हैं वो लिगामेंट्स होते हैं जॉइंट्स के आसपास में, तो उस जॉइंट्स के जो जब हम स्ट्रेच करते हैं इसको, तो होता क्या है कि ओवर लेंथिंग होने की वजह से जॉइंट्स में स्पेस हो जाता है, जिसकी वजह से स्टेबिलिटी ख़त्म होती है उसकी। जब एक्स्ट्रा ओवर लेंथिंग हो जाएगा जॉइंट्स का जो खींचने की वजह ऐसे क्रैकिंग करने की वजह से, तो हमें ये बार बार नहीं करना चाहिए। और जब हम इसको क्रैकिंग करते हैं तो इसमें क्या होता है कि जैसे कि स्वेलिंग आती है या फिर हमारे इसका जो जॉइंट से रिडक्शन होता है। जब जॉइंट्स आपस में टकराएंगे तो रिडक्शन होगा, जैसे कि अर्थराइटिस या रूमेटॉइड अर्थराइटिस बनने के चांसेस होते हैं और पेन भी बन जाएगा, तो या फिर स्वेलिंग भी आ जाएगी जॉइंट्स में। तो हमें ये नहीं करना चाहिए। और नॉर्मली अगर जैसे एक दो बार चटक रहा है तो उसमें क्या है कि नॉर्मल फेनोमेना है, तो इसमें हम इससे कोई नुकसान नहीं होता इस कंडीशन में। तो होता क्या है कि जैसे कि कई बार होता है कि हम लोग इस तरीके से नेक्स भी चटकाते हैं या बैक की मसल्स को चटकाते हैं, तो उसमें होता क्या है कि हमें काफ़ी रिलीफ मिलता है। तो उस कंडीशन में होता क्या है कि जैसे कि जब फ्लेक्सड जॉइंट्स होता है तो उसकी जो मोबिलिटी है वो कम होती है। अगर जब हम इस तरीके की क्रैकिंग आवाज़ निकालते हैं तो चटकाने के बाद ये जब आवाज़ आती है, पॉपिंग साउंड्स की आवाज़ आती है, तो काफ़ी रिलीफ होता है। तो उसमें भी यही होता है कि जब जॉइंट्स की मोबिलिटी, रेंज ऑफ मोशन बढ़ जाता है, तो पॉपिंग साउंड्स की जो आवाज़ होती है वो गैस के ब्लास्ट होने की वजह से जो जो गैस के बबल्स होते हैं वो ब्लास्ट हो जाते हैं, उसकी वजह से ये आवाज़ आती है। फिर होता है कि थर्ड होता है कि जैसे कि कई बार ये पैथोलॉजिकल कंडीशंस भी होती है। इसमें होता है कि जैसे कि हमारे नी जॉइंट्स की आवाज़ आती है क्रैकिंग साउंड्स की या पॉपिंग साउंड्स की आवाज़ आती है, तो उसमें होता क्या है कि जब पटेला होता है वो फीमर से अटैच होता है, तो उसमें कई बार आवाज़ आती है और वो पेन के साथ भी होती है, कई बार पेन फ्री भी होती है। तो अगर पेन के साथ है तो उसमें आप हमें अपने फिजियोथेरेपिस्ट से कंसल्ट करना चाहिए या डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए और उसका ट्रीटमेंट कराना चाहिए। उस कंडीशंस में होता क्या है कि जॉइंट्स का रिडक्शंस हो सकता है या फिर अर्थराइटिस डिजेनरेटिव हो सकता है जॉइंट्स, तो उसमें क्या अर्थराइटिस के चांसेस होते हैं और या डिसलोकेटेड हो सकता है जॉइंट्स। तो उस कंडीशन में आपको डॉक्टर से अपने परामर्श लेनी चाहिए या फिजियोथेरेपिस्ट से कंसल्ट करें, उसका ट्रीटमेंट लें। तो मोस्टली होता क्या है कि अगर एक दो बार अगर हम जॉइंट से आवाज़ आ रही है और पेन फ्री है तो वो नॉर्मल फेनोमेना है और हमें जॉइंट्स को ज़्यादा नहीं चटकाना चाहिए। तो ऐसी ही इसमें कंडीशंस में होता क्या है कि जैसे कि नॉर्मली पेन फ्री मतलब नॉर्मल फेनोमेना होता है। अगर जैसे कि नॉर्मल चटका रहे हैं तो अगर पेन नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है उसमें। तो सो गाइस, ऐसी ही हेल्दी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर ऐसे ही जो जिन लोगों को ये ज़्यादा चटकाने की आदत है तो उन लोगों को जब ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि ये इस वीडियो को ध्यान से देखें और इससे समझ आए कि वो चटकाएँ या ना चटकाएँ, पॉपिंग साउंड्स निकालें या निकालें। अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो उसको लाइक एंड शेयर करें, कमेंट्स करें और उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू।